अरे मैडम मैडम रुको, मैं आपकी मदद कर देता हूँ। थैंक यू भैया, आपकी मदद के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अरे यार भैया कौन बोलता है, ये क्या बात हुई? अब तो मैं तुमको सबक सिखा के रहूंगा। तुमको बहुत भैया बोलने का शौक है ना, अब बोलना किसी और को भैया और निकलवा लेना अपना सामान। लेकिन आज के बाद मुझे भैया बोलने की गलती मत करना। यार सारी लड़कियां मुझे ही क्यों भैया बोलती है? अरे बेटा क्या हो गया? अरे पापा, रास्ते में एक लड़की ने मुझे भैया बोल दिया, मैं तो उसकी मदद कर रहा था। अरे बेटा फिर क्या हुआ? पापा मैंने तो गुस्से में आकर उस लड़की का सामान नाले में फेंक दिया। और मेरी नालायक औलाद ने तो सच में बैग फेंक दिया। और बेटी चिंता मत करो, मैं मदद करता हूँ। और आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर दो।